ढिडना होवे। यह बारिश तू आ जाता है क्यों बेवजह, शहर वालों को खुश और गांव के किसान को दर्द क्यों दे जाता है। क्या तुझे महल को उजाड़ने का हुनर पता नहीं, जो गांव के किसान का फसल बर्बाद करके चला जाता है। कोई ना रोवे, ए मसला सारा रोटी दा।